लगातार खासी चोर का कहर शहर में बढ़ते जा रहा है और पुलिस कुछ नहीं कर रही और हाथ पे हाथ। पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद, पुलिस प्रशासन मुर्दाबाद। जब ये अपना सामान चोरी होने से नहीं बचा पा रहे हैं तो हम लोग का बचाएंगे। चलो फैसला हाई कोर्ट में होगा। साला खाली ठोकर के बैठ के खाली तनख्वाह मिल रहा है, साला काम ना काज कुछ। रुक रे रुक, बात हमारे इज्जत पे आ गई। तुम लोग देखो कैसे पकड़ते हैं उसको।